गांव की पटरी किनारे एक बूढ़ी दादी और उनका सफेद कबूतर रहते थे। हर रोज दादी ट्रेन का इंतजार करती और कबूतर उनके कंधे पर बैठकर चहचहाता। एक दिन दादी ने सोचा, क्यों न यहाँ पेड़ लगाया जाए। उन्होंने कबूतर के साथ मिलकर आम का पौधा लगाया। दोनों रोज पानी देते और बातें करते। पौधा धीरे धीरे बड़ा होकर घना पेड़ बन गया, जिस पर मीठे आम लटकने लगे। अब जब ट्रेन गुजरती, यात्री आम तोड़कर खाते और मुस्कुराते। दादी खुश होती, कबूतर आकाश में उड़कर खुशियों का संदेश फैलाता। लेकिन फिर भी किसी ने लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया।